नंबर 1, हर्षद चोपड़ा और शिवांगी जोशी को मिला नया नाम। हर्षद चोपड़ा और शिवांगी जोशी एकता कपूर के नए शो में नजर आने वाले हैं, जिनका नाम बहारे रखा गया था, लेकिन अब इस शो के नाम को बदलकर बड़े अच्छे लगते हैं फिर से कर दिया गया है। नंबर 2, टीवी पर वापसी करेंगे मोहसिन खान। खबर आ रही है कि एक्टर मोहसिन खान को सीरियल झनक के लिए अप्रोच किया गया है। नंबर 3, फिल्मों में हाथ आजमाना चाहती हैं प्रियंका चहर चौधरी। प्रियंका चहर चौधरी ने हाल ही में एक इंटरव्यू में बताया कि वो फिल्मों में हाथ आजमाना चाहती हैं। उनका कहना है कि टेलीविजन की दुनिया में बहुत लंबे वक्त तक बंधे रहना होता है और वो बाकी चीजें भी देखना चाहती हैं। नंबर 4, दीपिका कक्कड़ ने सेलिब्रिटी मास्टर शेफ शो कुछ दिनों पहले ही अचानक से छोड़ दिया। हालांकि उन्होंने इसके पीछे की वजह अपने कंधे में हो रहे दर्द को बताया था, जिसके बाद यूजर्स ने दीपिका को काफी ट्रोल किया। नंबर 5, रोहित शेट्टी के स्टंट रियलिटी शो खतरों के खिलाड़ी के नए सीजन का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वहीं कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक एक्टर गौतम गुलाटी सालों बाद इस शो के माध्यम से टीवी पर कमबैक कर सकते हैं।